तस्वीरों के अंदर आप देख सकते हैं कि वंदे भारत की ट्रेन जो है वो श्रीनगर पहुंच चुकी है। आज सुबह सवेरे जो है जम्मू से श्रीनगर की तरह रवाना हुई थी और फिलहाल आप तस्वीरें देख सकते हैं कि रेलवे स्टेशन श्रीनगर से हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं। तस्वीरों के अंदर आप देख सकते हैं कि ट्रेन जो है वो यहाँ पे फिलहाल पहुंच चुकी है। तस्वीरें आप देख सकते हैं वंदे भारत ट्रेन जो है जिसका सुबह से यहाँ श्रीनगर के अंदर इंतजार किया जा रहा था। आज सुबह सवेरे हमने देखा कि जम्मू से जो है रेलवे मिनिस्टर ने हरी झंडी दिखाकर इसको गाठी की तरह रवाना किया और फिलहाल आप तस्वीरों के अंदर देख सकते हैं कि ट्रेन जो है वो श्रीनगर पहुंच चुकी है।